मिलिए शूबिल से, एक ऐसा बर्ड जो 6 फुट लंबा होता है और दिखने में पूरा डायनासोर का कजिन लगता है। लेकिन दुख की बात ये है, गूगल के मुताबिक इसका IQ नेगेटिव में होता है। इसे दुनिया का सबसे स्टूपिड बर्ड कहा जाता है। ये घंटों तक एक ही जगह पर खड़े रहते हैं और इनका डिसीजन मेकिंग पावर भी बहुत खराब होता है। अगर इनके सामने खाना रख दिया जाए तो ये घंटों तक यही सोचते रहते हैं कि इनको खाना चाहिए या नहीं। लेकिन इनकी आवाज सुन के ऐसा लगता है जैसे कोई मशीन गन चला रहा हो।